अस्सलाम वालेकुम। आज मैं आपको सिलाई मशीन के बारे में सब बताऊंगी। कुछ छोटी छोटी बातें और कुछ ऐसी बातें जो आपको जान के आपको सिलाई मशीन इस्तेमाल करना बहुत ही आसान हो जाएगा। या अगर आपकी सिलाई मशीन में कोई मसला है, आपकी सिलाई सही तरह से नहीं आ रही, ऊपर से सही नहीं आ रही या नीचे उसकी फिरकी से प्रॉब्लम है, तो आज मैं आपको सब बताऊँगी। आप वीडियो को पूरा देखिएगा, बिल्कुल भी स्किप मत करिएगा। सिलाई मशीन के बारे में बहुत ही फ़ायदे की ये वीडियो है। वीडियो स्टार्ट करने से पहले आपसे छोटी सी रिक्वेस्ट है, अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं तो मेरे चैनल को कर दे सब्सक्राइब और मेरी वीडियो को कर दे लाइक, और मुझे कमेंट में ज़रूर बताइएगा कि आपकी लाइफ में ये वीडियो देखने के बाद कितनी आसानी आई। वीडियो स्टार्ट करते हैं। जैसे कि हम कपड़ों पे सिलाई लगाते हैं और हमारे कपड़ों की सिलाई कभी ऊपर वाली साइड से और कभी नीचे वाली साइड से नहीं ठीक आती, तो आपने क्या करना है, फिरकी को लेना है और इस तरह से धागे को खींचना है। धागा खींच के देखना है, अगर तो बहुत लूज़ तरीके और नरमी से ये निकल रहा है तो आपने फिरकी के ऊपर वाली साइड को अपने थंब से अच्छी तरह से इसको प्रेस करना है, ज़ोर ज़ोर से। बाज़ टाइम जब धागा बहुत लूज़ निकल रहा होता है तो इसकी ये जगह लूज़ हो चुकी होती है, जिसकी वजह से सिलाई सही तरह से नहीं आ रही होती। जब आप इसको दबाएंगे उसके बाद आपने धागे को खींचना है। अगर धागा ज़्यादा लूज़ तरीके से नहीं निकल रहा तो समझे आपकी फिरकी ठीक हो चुकी है। उसके बाद अगर फिर भी आपकी सिलाई ठीक नहीं हो रही तो आपने फिरकी को निकालना है और अपने धागे को देखना है कि आपने उसको सही तरह से फिरकी पे चढ़ाया है कि नहीं। अगर वो भी ठीक तरह से चढ़ा हुआ है फिर भी आपकी सिलाई ठीक तरह से नहीं आ रही, तो इसके ऊपर वाली जगह पे एक छोटा सा पेच होता है, जिसे आपने कोई टीथ ब्रश जो भी आपके घर में मौजूद है, छोटा सा ब्रश, उसको लेना है। उसके साथ आपने अच्छी तरह से इसके अंदर, इसके ऊपर और इसकी साइड से आपने सफाई करनी है। बाज़ टाइम इसके अंदर कोई छोटे ज़र्रात, मिट्टी, धूल या कोई धागा फंसा होता है, जो हम इस तरह से साफ़ करेंगे तो वो खुद ब खुद निकल आएगा। बड़ी आसानी से ये साफ़ हो जाएगा। अब आपकी फिरकी अच्छी तरह से तैयार हो चुकी है। अब इसमें कोई भी मसला नहीं है। अगर फिर भी आपको किसी चीज़ पे मसला आ रहा है तो आपने क्या करना है, जहाँ पे आप फिरकी को लगाते हैं आपने एक छोटी सी पीस लेना है, लेके कपड़े का या हल्का सा उसको गीला करना है, या उसके अंदर मशीन का तेल लगा के आपने उसको ब्रश की मदद से इस तरह से उसके अंदर सफाई करनी है। इसके अंदर भी धागे फंसे होते हैं या मिट्टी, धूल ऐसी लगी होती है जिससे सिलाई ठीक तरह से नहीं आती। आपके सामने देखें इसके अंदर कितनी मिट्टी थी, कपड़े के ऊपर सारी लग चुकी है और आपकी ये अच्छी तरह से साफ़ हो गई। अगर आपके पास मशीन का तेल है तो आपने उसको इसके अंदर कपड़े के साथ लगा लेना है अच्छी तरह से। उसके बाद आपने क्या करना है, अगर आपके कपड़े की नीचे वाली सिलाई नहीं अच्छी आ रही या ख़राब आ रही है तो आपने क्या करना है, इसके अंदर भी धागे फंसे होते हैं, मिट्टी, धूल होती है जो हमें नज़र नहीं आती। आपने ब्रश को लेना है, लेके बड़े ही आराम से आपने इसको हल्का हल्का सा रब करेंगे या इसके अंदर इस तरह फेरेंगे तो इसकी सारी मिट्टी, मैल कुछ आई। देखें इसके अंदर से धागा निकला है, जो हमें वैसे तो नज़र नहीं आ रहा था, लेकिन जब हमने सफाई की तो हमें नज़र आ रहा है। इसको चाहे आप लूज़ भी कर सकते हैं और इसको आप टाइट भी कर सकते हैं, इससे भी आपकी सिलाई को फ़र्क पड़ेगा। आपने अच्छी तरह से इसकी सारी मैल कुचैल उतार लेनी है। जैसे कि हमारे घर में हम सिलाई तो करते हैं, बाज़ टाइम हमारे पास सिलाई मशीन की सुई नहीं मौजूद होती, और सुई जो हम कभी कभी सिलाई करें तो पुरानी हुई होती है, उस पर ज़ंग लग जाता है। अगर आपकी सुई पे भी ज़ंग लग चुका है तो आपने क्या करना है, आपके घर में कोई बॉडी स्प्रे या परफ्यूम मौजूद है तो आपने सुई के ऊपर इस तरह से उसको स्प्रे करना है। करने के बाद किसी कपड़े से सुई को अच्छी तरह से साफ़ करना है तो इसका सारा ज़ंग उतर जाएगा। इसी तरह हमारे पास सुई घर में मौजूद नहीं होती और बाज़ टाइम हमारी सुई की जो नोक है वो सही तरह से नहीं चलती या ख़राब हो जाती है, तो हमने सुई की नोक को तेज़ करने के लिए हमारे घर में इस तरह की मेडिसिन के रैपर्स मौजूद होते हैं जो हम फजूल समझ के फेंक देते हैं। तो आपने क्या करना है, इस तरह का रैपर को लेना है, लेके तो आपने इसके ऊपर सुई को चलाना है तो आपकी सुई की नोक बहुत अच्छी हो जाएगी और आपकी सुई बहुत अच्छी तरीके से काम करेगी और आपको सुई नई लेने की भी ज़रूरत नहीं पड़ेगी। अगली टिप की तरफ चलते हैं। जैसे कि हमारी मशीन पे ये छोटे छोटे से सुराख होते हैं, ये सुराख स्पेशली मशीन के तेल को डालने के लिए होते हैं। अगर आप काफ़ी टाइम के बाद मशीन को चला रहे हैं तो आपने तेल को डाल के इसको 2 से 3 घंटे के लिए धूप में रखना है, तो आपकी मशीन बहुत अच्छी तरह चलेगी। अगर आपको ये मेरी वीडियो अच्छी लगी तो लाइक और मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा, बहुत फ़ायदा मिलेगा।